السلام علیکم بھائیوں بہنوں, میں دانش نعیم لامبے, میرا پروفیشن, میں ایک دینی ادارے سے پڑھ کے آج ایک سیاسی منچ پہ کھڑا ہوں, ایک پولیٹیکل منچ پہ کھڑا ہوں. میری زندگی سماجی کام اور اپنا کاروبار تجارت میں جا رہی تھی. کیا وجہ ہے کہ وہ ساری چیزیں چھوڑ کر ہم اس منچ پہ آ کر کھڑے ہوئے؟ وجہ وہی ہے کہ جو اروند کیجریوال جی اپنے سارے کام کاج چھوڑ کے اس منچ پہ آ کر کھڑے ہوئے, اور وہ یہ ہے کہ اس ملک میں بدعنوانی, بھرشٹاچار اور فرقہ پرستی, ذاتی واد, کمیونلزم, کرپشن, یہ دو چیز اتنی بڑھ گئی کہ انسان کو یہاں پر سانس لینا دشوار ہو گیا, لوگوں نے ناجائز طریقے پر زمینوں پہ قبضہ کیا, خطرناک منصوبے اور قانون بنا کر, اور اس قانون کے ذریعے غریبوں پر ظلم ڈال کر زمینوں پر قبضہ کیا, انہوں نے پانی پر قبضہ کیا, ارے پانی تو پانی, انہوں نے ہوا پر بھی قبضہ کیا. 10,000 کروڑ کا 2G اسکیم, کیا یہ ہوا پر قبضہ کیا؟ اور بھائیوں, دوستو, بہنوں, ہم یہاں پر ہماری زندگی پوری ختم کرتے ہیں 2,000, 5,000, 7,000, 10,000 روپے کمانے کے لیے مہانہ, اور اگر کوئی بمبئی شہر جاتا ہے تو ہم وہاں کوشش کرتے ہیں 20,000, 25,000, 50,000, 70,000 کمانے کے لیے. جب یہاں روزگار نہیں ملتی تو ہمارے کئی بھائی نکل کے چلے جاتے ہیں فورن سعودی عرب, ادھر ادھر وہاں جا کر کماتے ہیں. وہاں بھی جب وہاں پر بھی جو ہے اب اتنی سیلری نہیں ملتی جو پہلے تھے وہ تھے. بھائیو, ہم یہاں پوری زندگی اپنی جو ہے محنت کرتے ہیں اور پسینہ نکالتے ہیں اور صرف 5,000, 10,000 کما پاتے ہیں, اور کچھ لوگ اس ملک میں آپ کے اور ہمارے ووٹ کھا کر ہمارے نوکر, پھر سے ایک بار ریپیٹ کر کے بولوں گا, ہمارے نوکر, یہ لوگ 10,000 کروڑ, 20,000 کروڑ, 40,000 کروڑ, 70,000 کروڑ, ارے کہاں رکھیں گے, کدھر لے کر جائیں گے ہم لوگ؟ اور الیکشن کے ٹائم پہ بجٹ بناتے 10 کروڑ کا, 20 کروڑ کا, بتانے کے لیے 200 کروڑ کا, ارے جس نے 70,000 کروڑ کا گھوٹالہ کیا اس کو 200 کروڑ دینے کیا جاتا ہے, اور وہ پیسہ آپ کھائیں گے, وہ پیسے کھائیں گے آپ اور وہ دیں گے؟ کیا حالت کر دی ہم نے, کبر کھو دی ہماری. ہمارے بارے میں یوانوں میں چرچے ہیں, کس کے لیے؟ کہ رائے گڑھ کے لوگ, ان کی قیمت کیا, 1,000 روپیہ پر ووٹ, 1,500 روپیہ پر ووٹ, اور کوئی اگر محلے کا بابا ہے, پٹیل ہے, کوئی دادا ہے, اس کو 1,00,000 دے دو, کتے کے منہ میں ٹکڑا ڈالو. یہ ہمارے بارے میں بولا جاتا ہے. اگر سن سکتے ہیں تو آپ لوگ سنو, ہم نہیں سنیں گے, ہم لوگ نہیں سنیں گے. اتنے 1,000 کروڑ کا گھپلہ ہمارے سامنے ہوگا اور ہم چپ بیٹھیں گے, یہ کتنے دن تک اور کون کون مدد کرے گا؟ ہم سے یہ نہیں ہوگا. آج وقت ہے ہمارے سامنے کہ ہم یہ میسج یہاں سے اپنے گھروں میں پہنچائے. لوگ پوچھتے ہیں, مجھے بھی پوچھتے, کتنا لیں گے؟ 2,00,000 لیں گے چپ بیٹھنے کا, کیا کرے گا 2,00,000 دے کے؟ ارے 20,00,000 بھی لیا تو میرا کیا بولا ہوگا, اور کیا رکھتے آپ کو؟ یہ کاروبار چھوڑ کے, دھندا چھوڑ کے, اپرانتی صاحب کے ساتھ جو گھوم رہے ہیں, وہ کیا پیسے کے لیے آ رہے ہیں ہم لوگ یہاں پہ؟ پیسے کے لیے آ رہے ہیں ہم لوگ؟ ہم ہندوستانی ہیں,
इस मुल्क के जमीन के चप्पे चप्पे पर, इसके पानी के कतरे कतरे पर, इसके फिजा में हर जगह हमारा हक है। तुम नौकर हो नौकर, नौकरी करो। अगर बादशाह बनने जाओगे गिरा दिए जाओगे, गुरूर करोगे गिरा दिए जाओगे। पैसों का गुरूर, ताकत का गुरूर, कब तक? अब आम आदमी जाग चुका है, अब आम आदमी जाग चुका है। एक जमाना था इसी जगह से हमने चुनकर, हमारे पुरखों ने चुनकर हमको ने सब को सीएम बना दिया था, और काफी काम किए उन्होंने, क्या किए क्या नहीं किए मेरे को उस पर बोलना नहीं ज्यादा, लेकिन मैं इतनी बात बोलूंगा, पिछले 6-7-8 सालों में वोट के बदले में पैसे खाने का मिजाज बना है किसने? कौन है वो निकम्मा? वोट हमारा हक है। कैंडिडेट को देखो, उसकी जिंदगी को देखो, उसने क्या क्या किया उसको देखो, समझो, फिर वोट दो। अगर कोई भी पसंद नहीं है तो रिजेक्ट ऑल का बटन दबाओ, वापस से रिलेक्शन करवाओ, लेकिन चोरों के हाथ में हुकूमत मत देना। जो आपस में लड़ाते हैं हमारे को, उनको वोट नहीं देना। वोट दो ताकि हमारे को आकर हमारी कोई खिदमत करे, ऐसे आदमी को वोट दो, नहीं तो मत दो वोट किसी को। रिजेक्ट ऑल का जो है, कैंसल ऑल का जो है ऑप्शन आ चुका है हमारे सामने, नोट ऑप्शन हमारे सामने आ चुका है। तो ये जो है कुछ बातें थी, इस बातों को नोट किया जाए और मेरी आवाज जहां तक पहुंचाई जा सकती है पहुंचाई जाए। अपरांती साहब अब आगे बढ़िए, कोई बड़ी भीड़ नहीं है, कोई बात नहीं है, लोग यहाँ डरते हैं, कुछ लोगों के अपने जाति प्रॉब्लम है। मेरे से कई लोगों ने बोला कि हम आपके साथ में हैं, लेकिन मेरा वो काम खुलाना जो है ना, साथ के पास फंसा पड़ा हुआ है, अगर सामने आऊंगा ना तो थोड़ा सा हमारे को आगे हमारे वो अप्रूवल रुकेगी। और ताई एक बात मेरी तरफ से आप नोट करके पहुंचाइए कि जो जाति काम है ना हमारे पर्सनल इंडिविजुअल फेवर के, वो बहुत अच्छे से कर लेते हो। अगर काम करना है ना तो हमारी समाजी इदारों का काम करो, हमारे समाजी इदारों का काम करो। ये हमारा मैसेज पहुंचाओ। हम लोग जीतेंगे या हारेंगे वो बाद में देखा जाएगा, काम निकले हमारा। अरे 25 साल से सुनता हूँ कि मांडव से लेकर जो है इधर सेवटन का रास्ता बनेगा, कायका बना, 2-2 किलोमीटर की छुट्टी मारते हो, खड़िया गिराते हो इलेक्शन के टाइम पे। ये ईमानदारी आप लोगों की, और ऊपर से आके बोलते हैं मौलाना तुमको हुआ क्या? अरे तुम कब से राजनीति में आए? अरे हमने आएंगे तो कौन आएगा? जिसने सीरत नबी की पूरी जिंदगी के हालात पढ़े, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिंदगी के पॉलिटिकल हालात पढ़े, झूठ और भ्रष्टाचारी के खिलाफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीजें सिखाई थी वो पढ़ा, आप उसको बोलोगे कि पॉलिटिक्स तेरे को आती क्या? अबे तेरे को क्या आती पॉलिटिक्स? तुम क्या जानता पॉलिटिक्स? सैल्यूट करता हूँ अरविंद जी को, सैल्यूट करता हूँ आम आदमी पार्टी को, और ये भ्रष्टाचार कर भिक्षाप्रस्ती के जो मुद्दे लेकर उतरे उन तमाम लोगों को, अपरांती साहब को और खाटू साहब जो आए हैं, वो किसानों के मसाए है हमारे सामने, कोली समाज के मसाए है, समंदर के मसाए है, SEZ के मसाए है हमारे सामने, एनवायरमेंट के मसाए है हमारे सामने, कौन हल करेगा? अच्छे कानून बनाने। आप जानते हैं इलेक्शन का है, ये इलेक्शन जो है, ये जो गली के रास्ते जिसने बनाया उसका काम नहीं है, जिसने हबरदारी को और ये सारी चीजें सही की वो इलेक्शन नहीं है, ये MP का इलेक्शन है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का। क्या किसी को मालूम है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की जिम्मेदारी क्या होती है? क्या होती है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की जिम्मेदारी? कितने मतदान करने वाले वोटर जानते हैं? बस 500 रुपए के लिए वोट दे दिए, 1000 रुपए के लिए वोट दे दिए, और 500 रुपए 5 साल के लिए, जरा कैलकुलेट करो, पर डे 28 पैसा आता है, 28 पैसे में खुश होते हो, 28 करोड़ 28,000 करोड़ तुम्हारे लिए कर जाते। लोग बोलते यार वो उधर करता होगा, उधर करता होगा, हमारे को उससे क्या, हमारे गली का रास्ता बन। अबे तेरे गले के रास्ते जो है ना, ये जो सीमेंट के खड़ी के बने हुए हैं ना, कांच के बन सकते हैं उसमें पैसे से, आसानी से जाने देगा तू? तो ये सारी बातें है, आप समझो कि किसको जाना चाहिए पार्लियामेंट में। खाली ये नहीं कि मेरा ये काम होगा, ये
एमपी की जिम्मेदारी राष्ट्रीय सुरक्षा यानी नेशनल सिक्योरिटी की होती है। उनके लिए अच्छे कानून बनाना, करंट के कानून बनाना, सिक्योरिटी के कानून बनाना, फूड के बिल पर, ये सारी जिम्मेदारी होती है। हम किसको भेजते हैं? अरे किसको भेजते हैं? जिसके पास पैसा है उसको खाली भेजेंगे। मैं किसी एक आदमी पर नहीं बोल रहा हूँ, हर किसी ने समझे कि मैं एक आदमी के बारे में या जो है एक सिचुएशन के बारे में या इस लोग, मैं जनरल बात कर रहा हूँ पूरे इंडिया के अंदर। किसको भेजते हो? क्या सोचकर भेजते हो? जहाँ उसको खाली तोड़फोड़ करने के लिए आता है, उसको जो है खुला जगह के साथ घुमाने के लिए आते हैं, बस यही मुल्क संभालने की बात है, भैया कानून बनाने की बात है। कौन करेगा ये काम? अगर आज हम नहीं बोले तो ऊपर वाला हमको पकड़ेगा कल कि तुम्हारे सामने तुम्हारे जिले के इतने इतने हजार करोड़ चोरी हुए, तुमने क्या किया? क्या जिम्मेदारी नहीं बनती हमारी? वोट देते भाई वोट, एक एक वोट की कीमत है। तो भाई और बहनों, अब वक्त है ध्यान सोचे समझे, सिर्फ खुद नहीं बल्कि हमारे भाइयों बिरादरों को जाकर समझाए और बोले कि वोट की जिम्मेदारी क्या है। और फिर से कहता हूँ कि कैंडिडेट की जिंदगी को पढ़ो, मैं किसी के ऊपर पर्सनल इल्जाम लगाने यहाँ नहीं आया हूँ। आप पढ़ो, आप समझते हैं, मैं समझता हूँ, देखो बैकग्राउंड कौन ईमानदार कौन बेईमान, देखो बैकग्राउंड कौन काम चोर और कौन काम करने वाला, देखो किसने अपनी झोलियां भरी और किसने जनता के काम किए। अगर उसके बावजूद कुछ नहीं समझ में आता, वोट नहीं करना है, तब भी आपको वोट बूथ में जाना और रिजेक्ट कॉल का बटन दबाना है, ताकि मुल्क को पता चले कि हम आम आदमी, पार्टी नहीं, आम जनता, आम आदमी, कॉमन मैन जाग चुका है। थैंक यू। Yeah.